Present teacher. हेलो चैंपियंस, आज हम लोग चैप्टर 5 साउंड ऑफ आई स्टडी करेंगे। तो स्टूडेंट्स, साउंड मीन्स क्या होता है? साउंड मीन्स होता है आवाज। जो हम लोग बोलते हैं और आपको सुनाई देता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? साउंड कहते हैं। ऑफ मीन्स का, क्या चीज का साउंड? तो आई का साउंड कैसे वर्ड में यूज किया जाता है ये आज हम लोग स्टडी करेंगे। तो स्टूडेंट्स, फर्स्ट देखेंगे कि आज का मेरा टॉपिक क्या है। तो रीड अलाउड। रीड मीन्स पढ़ना, अलाउड मीन्स जोर से। इट मीन्स जोर से ये जो वर्ड दिया हुआ है उसको क्या करना है? पढ़ना है। तो स्टूडेंट्स देखते हैं फर्स्ट वर्ड क्या है। लेट्स स्टार्ट फर्स्ट वर्ड रीड। S-I-T sit। S-I-T sit। इसका साउंड क्या होगा? स इ ट sit। स इ ट sit। S-I-T sit। नेक्स्ट क्या है? P-I-T pit। P-I-T pit। इसका साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? प इ ट पिट। प इ ट पिट। P-I-T पिट। नेक्स्ट क्या है? H-I-T हिट। H-I-T हिट। इसका साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? ह इ ट हिट। ह इ ट हिट। H-I-T हिट। नेक्स्ट क्या है? K-I-T किट। K-I-T किट। इसका साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? क इ ट किट। क इ ट किट। K-I-T किट। ये क्या है? B-I-T बिट। B-I-T बिट। इसका साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? ब इ ट बिट। ब इ ट बिट। B-I-T बिट। नेक्स्ट क्या है? F-I-T फिट। F-I-T फिट। इसका साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? फ इ ट फिट। फ इ ट फिट। तो स्टूडेंट्स, ये हम लोग आई साउंड वर्ड्स रीड किए हैं और इसमें कैसे प्रोनाउंस
वर्ड्स है। अंडरस्टूड स्टूडेंट्स? नेक्स्ट देखते हैं क्या है। F I L L, फिल। कैसे बोलेंगे? F I L L, फिल। इसका साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? फ ई ल, फिल। फ ई, फिल। और स्टूडेंट्स इल, इल, ई, तो यहाँ पे आई का साउंड क्या होगा? ई, ई। फ इल, फिल। F I L L, फिल। नेक्स्ट क्या है? B I L L, बिल। इसमें साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? B I L L, बिल। और इसका साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? ब इल, इल, बिल, इल, ई। और ई क्या है? ई आपका साउंड है इसमें, तो ब इल, बिल। B I L L, बिल। क्या होगा नेक्स्ट? H I L L, हिल। क्या करेंगे? H I L L, हिल। इसका साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? ह इल, हिल। ह इल, हिल। और इल जब हम लोग प्रोनाउंस करेंगे तो उसमें आता है इल, ई। यानी कि आई क्या है? आई आपका यहाँ पे आई साउंड है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? ह इल, हिल। H I L L, हिल। नेक्स्ट क्या है? P I L L, पिल। P I L L, पिल। इसका साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? प इल, पिल। प इल, पिल। अंडरस्टूड स्टूडेंट्स? D R I L L, ड्रिल। क्या बोलेंगे स्टूडेंट्स? D R I L L, ड्रिल। और इसमें साउंड कहाँ पे है? तो इल, इल क्या है? साउंड है, तो यहाँ पे क्या हम लोग यूज करेंगे? ड्रिल, ड्रिल। D R I L L, ड्रिल। अब इसको हम लोग साउंड के साथ एक बार रीड करते हैं स्टूडेंट्स। फ इल, फिल। ब इल, बिल। ह इल, हिल। प इल, पिल। ड ड इल, ड्रिल। F I L L, फिल। B I L L, बिल। H I L L, हिल। P I L L, पिल। D R I L L, ड्रिल। अब स्टूडेंट्स इसको हम लोग डबल एल को, सॉरी एल एल को हम लोग डबल एल भी बोलते हैं। कैसे? F I डबल एल, फिल। B I डबल एल, बिल। H I डबल एल, हिल। P I डबल एल, पिल। D R I डबल एल, ड्रिल। फिल, बिल, हिल, पिल, ड्रिल। अंडरस्टूड स्टूडेंट्स? ये था आई साउंड वर्ड्स का वर्ड्स। अंडरस्टूड? ये अब इसमें हम लोग आई के साथ इसको रीड किए हैं। अब हम लोग नेक्स्ट वर्ड देखते हैं क्या है। तो नेक्स्ट वर्ड है के आई
किंग। क्या याद करेंगे स्टूडेंट्स? KING, किंग। इसका साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? क इंग, किंग। अब जब आप बोलोगे तो ये क्या है? क इंग, ई ई, इट मीन्स इंग। और आई क्या है? आई आपका साउंड है। क इंग, किंग, KING, किंग। नेक्स्ट वर्ड क्या है? RING, रिंग, RING, रिंग। और इसका साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? र इंग, रिंग, र इंग, रिंग। इंग मीन्स आई क्या है? आई साउंड है। तो RING, रिंग। और रिंग किसको कहा जाता है स्टूडेंट्स? तो जो हम लोग फिंगर में पहनते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं? रिंग कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं क्या स्टूडेंट्स? SING, सिंग, SING, सिंग। इसका साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? स इंग, सिंग, स इंग, सिंग, SING, सिंग। और सिंग मीन्स गाना। नेक्स्ट क्या है? WING, विंग, WING, विंग। और इसका साउंड क्या होगा? व इंग, विंग, व इंग, विंग, व इंग, विंग, WING, विंग। नेक्स्ट क्या है? THING, थिंग। क्या बोलेंगे? थिंग। इसका साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? ये एक साथ बोलेंगे। थ इंग, थिंग, थ इंग, थिंग, THING, थिंग। एक बार हम लोग इसको साउंड के साथ रीड करते हैं। क इंग, किंग, र इंग, रिंग, स इंग, सिंग, व इंग, विंग, थ इंग, थिंग, थ इंग, थिंग, KING, किंग, RING, रिंग, SING, सिंग, WING, विंग, THING, थिंग। किंग, रिंग, स्विंग, विंग, थिंग। और स्टूडेंट्स आप लोग देख रहे होंगे कि सबके लास्ट में क्या है? ING, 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 ING। तो स्टूडेंट्स लास्ट लेटर्स सेम हो और फर्स्ट लेटर सबका डिफरेंट हो, उसे हम लोग क्या कहते हैं स्टूडेंट्स? उसे कहा जाता है, वो एक दूसरे का राइमिंग वर्ड्स है। इट मींस किंग, स्विंग, थिंग, विंग, रिंग। ये सब क्या है? एक दूसरे का राइमिंग वर्ड्स है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या है? PINK, पिंक। क्या बोलेंगे? PINK, पिंक। इसका साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? प इंक, पिंक, प इंक, पिंक, PINK, पिंक। नेक्स्ट क्या है? SINK, क्या बना? सिंक, SINK, सिंक। इसका साउंड क्या होगा? स इंक, सिंक, स इंक,
W-I-N-K, wink, W-I-N-K, wink। इसका साउंड क्या होगा? व, W मीन्स व, I-N-K, इंक, व इंक, विंक, व इंक, विंक, W-I-N-K, विंक। नेक्स्ट क्या है? T-H-I-N-K, थिंक, T-H-I-N-K, थिंक। तो स्टूडेंट्स इसका साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? TH, थ, TH, थ, I-N-K, इंक, थ, इंक, थिंक, थ, इंक, थिंक, T-H-I-N-K, थिंक। नेक्स्ट क्या है? L-I-N-K, लिंक। क्या बोलेंगे? L-I-N-K, लिंक। इसका साउंड क्या होगा स्टूडेंट्स? ल, इंक, लिंक, ल, इंक, लिंक, L-I-N-K, लिंक। तो स्टूडेंट्स इसे एक बार हम लोग साउंड के साथ फिर से रीड करते हैं। कैसे साउंड इसका आता है आप लोग केयर करोगे, मीन्स ध्यान दोगे। प, इंक, पिंक, स, इंक, सिंक, व, इंक, विंक, थ, इंक, इंक। जब भी बोलोगे तो यहाँ पे आई का जो साउंड होता है वो ई आता है, ई, ई, थ, इंक, इंक, इंक मीन्स थ, इंक, थिंक, ल, इंक, लिंक, ल, इंक, लिंक, P-I-N-K, पिंक। ये क्या है? तो ये एक कलर का नेम है, मीन्स ये कलर्स नेम में आता है। पिंक मीन्स होता है गुलाबी। नेक्स्ट क्या है? S-I-N-K, सिंक। क्या बोलेंगे? सिंक। नेक्स्ट क्या है? W-I-N-K, विंक। क्या बोलेंगे? विंक। T-H-I-N-K, थिंक। थिंक मीन्स सोचना, थिंक, T-H-I-N-K, थिंक। L-I-N-K, लिंक, L-I-N-K, लिंक। और स्टूडेंट्स आप लोग ध्यान दे रहे हैं यहाँ पे कि सबके लास्ट में क्या है? I-N-K है और फर्स्ट लेटर्स सबका डिफरेंट डिफरेंट है, इसलिए इसको क्या कहा जाएगा? इसको कहा जाएगा, ये एक दूसरे का क्या है? ये एक दूसरे का राइमिंग वर्ड्स है। पिंक, सिंक, विंक, थिंक, लिंक। तो स्टूडेंट्स आज हम लोग स्टडी किए हैं कौन सा? आई साउंड वर्ड्स। और आई साउंड वर्ड्स, आई का जो साउंड है वो वर्ड में कैसे यूज किया जाता है, ये आज हम लोग स्टडी किए हैं। तो स्टूडेंट्स इसको आप फिर से वीडियो को पॉज करके, मीन्स रोक करके, और इसको रिमेम्बर करोगे और राइट करोगे। ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू।